हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे OnePlus 12R के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है, गाइस अगर आप अपने फ़ोन में अपने डिवाइस में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहते हैं, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड्स नहीं आ रहा है आपके फ़ोन में, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन शो करता है, देखिए वाइब्रेट ऑन रिंग का, तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो इससे क्या होगा कि आपको जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन पर रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड गाइड्स बात करें साउंड मोड की गाइस, तो यहाँ पे आपको देखिए चेक करना है कि आपके फ़ोन में यह मोड साइलेंट मोड सेलेक्ट तो नहीं है। अगर आप साइलेंट मोड को यूज़ तो नहीं कर रहे, अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड सेलेक्ट होगा तो यहाँ से आप परमानेंटली रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आप अपने फ़ोन में यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन सेट नहीं होगी, यहाँ से आप टोन्स को सेट कर दीजिएगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में देखिए साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।